रवि मोबाइल शॉप में आपका स्वागत है। हम इसको आपको बना के दिखाते हैं। सबसे पहले हम डाटा केबल लगा के चेक करते हैं, जो कनेक्टर नहीं बता रहा है इसको हम हटाते हैं। बैट ढक्कन निकालते हैं, बैटरी खोलते हैं, स्क्रू ड्राइवर से ये सारे स्क्रू खोलते हैं। स्क्रू खोल लेते हैं हम सब, एक एक करके स्क्रू निकालते हैं, फिर इनको साइड में सुविध रखते हैं और जो स्क्रू कभी फंस जाता है उसको चिमटी के द्वारा हम बाहर निकालते हैं। उसके बाद हम ओपनर की मदद से पहले ये खोलते हैं। ओपनर की मदद से प्लेट को बाहर निकाल लेते हैं। बाहर निकालने के बाद हम सब सामान साइड में रख देते हैं। उसका प्लेट को रखते हैं, डिस्प्ले पीछे कर देते हैं ताकि इसमें हीट ना पहुंचे। थोड़ा सा पेस्ट लगाते हैं। पेस्ट लगाने के बाद एसएमडी के द्वारा, ये एसएमडी है 007 RT नाम की है, इसके द्वारा हम ब्लोअर से इसको बाहर निकाल लेते हैं कनेक्टर। उसके बाद इसकी सफाई करते हैं अच्छे से। इसके सारे कंपोनेंट जो है ब्लेड की मदद से इसको हम साफ करेंगे अच्छे से। साफ करने के बाद हम ब्रश से साफ करेंगे। फिर पहिए की मदद से इसको हम इसमें रांगा लगाएंगे ताकि हमारा कनेक्टर आराम से चिपक सके। कनेक्टर लेते हैं, ये नोकिया 105 का ही कनेक्टर है ओरिजिनल। इसमें हम थोड़ा से पेस्ट लगाने के बाद असेंबली की मदद से हीट करके अच्छे से इसको हम इसमें रख देंगे और ये काफ़ी मजबूत से चिपक जाएगा, जुड़ जाएगा बोलो तो। आपस में जुड़ने के बाद थोड़ा सा चिमटी से दाब देंगे ताकि ये इधर उधर हिले ना। थोड़ा ठंडा होने देते हैं। ठंडा होने देने के बाद डिस्प्ले को वापस वैसे ही पैक करते हैं। फिर बॉडी पे इसको लगाते हैं और बैटरी डाल के स्विच ऑफ खोलते हैं। खोलने के बाद इसमें कनेक्ट लगाते हैं डाटा केबल। देखिए ये काम करने लगा। ऐसी और जानकारी पाने के लिए रवि मोबाइल शॉप चैनल को सब्सक्राइब करें।